हेलो दोस्तों, मेरा नाम समी है और आप देख रहे हैं वसीउस। और आज एक और नया प्रोडक्ट हम लेकर आए हैं आपके लिए, ब्लैक एंड डेकर का 1 कप कॉफ़ी मेकर, जो कि 330 वॉट का और अमेजोन पे बहुत अच्छी डील में था, 699 रुपये में। तो हमने सोचा इसे मंगा के ज़रूर टेस्ट किया जाए, जो कि आपके ऑफिस के डेस्क पे रख सकते हैं आप और इससे कॉफ़ी बना सकते हैं। चलिए देखते हैं और इसको अनबॉक्स करते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये मेरे ख्याल सबसे सस्ता भी अमेज़ॉन पर ही है। ये हम खोलेंगे तो इसमें सबसे ऊपर देखते हैं ये वारंटी कार्ड है, जिस पे कि होलोग्राम लगा है। ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल, जो कि आपको सारा सिस्टम बताएगी कहाँ पे क्या लगेगा, कैसे क्या है। और ये रहा आपका कॉफ़ी मेकर, ये हम निकालेंगे। बहुत ही कॉम्पैक्ट है, छोटा सा है, देख सकते हैं आप। मेरा एक हाथ में ये पूरा आ रहा है। इसके साथ ये कप भी फ्री है, जो कि आपको इमेज में दिख रहा है। और ये देख सकते हैं आप, ये रहा छोटा सा इलेक्ट्रिक कॉफ़ी मेकर। ये इसकी कॉर्ड है, पावर कॉर्ड। ये कॉफ़ी मेकर है और यहाँ आप इसको कप को रख के इसमें कॉफ़ी बना सकते हैं, ऐसे। ये बहुत ही छोटा सा कॉफ़ी मेकर है, जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि इसमें 1 कप कॉफ़ी मेकर है ये। और ये मेरे ख्याल 2 साल की वारंटी के साथ आता है। और इसका मॉडल नंबर है DCM25। और ये इसमें फ़िल्टर के बारे में लिखा हुआ है, परमानेंट फ़िल्टर फॉर ड्यूरेबिलिटी एंड वैल्यू। और इसमें कॉम्पैक्ट स्पेस है, जो कि आपकी जगह काफ़ी बचाता है। किचन में या डेस्क पर आप रख के इसको कॉफ़ी बना सकते हैं। चलिए, ये एक छोटी सी अनबॉक्सिंग थी, इसको हम यूज़ करके देखेंगे। और नए नए प्रोडक्ट हम लाते रहेंगे। हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें, हम ज़रूर जवाब देने की कोशिश करेंगे। और हमारे लिंक दिए हुए, जो हम आपको डिस्क्रिप्शन में जो भी लिंक देते हैं, वो हम इसलिए देते हैं, अगर आप उससे परचेज़ करेंगे तो उससे हमारी चैनल को फ़ायदा पहुंचेगा, जिससे हम नए प्रोडक्ट्स ला सकते हैं और अनबॉक्स कर सकते हैं। चलिए ठीक है, अभी हम चलते हैं और आपको फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू।